अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, एक इम्पोर्टेंट चीज़ है जो आपने लोगों को कहते हुए सुना होगा कि हमें जी खाने के बाद डकार बहुत आते हैं, बर्पिंग बहुत ज़्यादा होती है और खट्टे डकार भी आते हैं कुछ लोगों को, ऐसे जैसे खुराक जो खाई है वैसे मुंह की तरफ आ रही है। तो इसकी ना कुछ वजूहात हैं। एक वजह तो ये है सबसे टॉप ऑफ द लिस्ट के ओवर ईटिंग। खाना हम खा लेते हैं बहुत ज़्यादा, ठीक है, और उसके बाद फ़ौरन लेट जाते हैं। ठीक है, एक वजह ये। दूसरी वजह ये है कि हम खाना जो है वो प्रॉपर चबा के नहीं खाते। हम ऐसे जल्दी जल्दी खाना खा रहे होते हैं, तो उस दौरान क्या होता है कि खाने के साथ साथ बाहर की जो हवा है वो भी हमारे मैदे में जा रही होती है, तो वो भी इसकी डकार आने की वजह बन सकती है। तीसरे नंबर पे कार्बोनेटेड ड्रिंक्स हम जो पीते हैं, बोतलें पीते हैं ख़ासतौर पे स्ट्रॉ के ज़रिए, तो उसमें भी हवा जाती है, साथ साथ में बोतलों का अपना जो नुकसान है उस वजह से भी आ सकते हैं। फिर आती है जी हमारे पास एक मैदे की बीमारी होती है जिसको हम गर्ड कहते हैं, गैस्ट्रोइसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज़, जिसमें जो मैदे का एसिड होता है वो ऊपर खुराक की नाली की तरफ रिफ्लक्स होता है। वो भी ओवर ईटिंग में ज़्यादातर देखा जाता है। और एक बीमारी है जी शुगर, जिसमें यह होता है कि जो स्टमक की हज़म करने की सलाहियत है वो मुतासर हो जाती है। जो हमारा मैदा है वो जो खुराक को हज़म कर रहा होता है वो थोड़ा आहिस्ता कर रहा होता है, जिसकी वजह से एम्प्टी नहीं होता और उस वजह से भी डकार आते हैं। ठीक है, इसके अलावा कॉफ़ी है, चाय है, इसकी वजह से भी हो सकता है, एंजाइटी स्ट्रेस की वजह से भी हो सकता है। ठीक है, और दूसरे नंबर पे अब हम जब खाना खा के फ़ौरन लेट जाते हैं, तो वो सबसे बड़ी वजह है। अब इन सारी चीज़ों को अगर हम ज़िंदगी में ठीक कर लेंगे, खाना हम जो है वो कम मिकदार में खाएंगे, एक ही दफ़ा खा लिया और फिर रात को खाएंगे, ऐसा नहीं करना। 3-4 घंटे तक आपने वक्फ़ा लेना, छोटी छोटी मिकदार में खाना खाते रहें, बजाय कि एक ही दफ़ा खाना खा लें। ठीक है, और खाना खाते फ़ौरन लेट नहीं जाना, घंटा 2 घंटा आपने उठ के रहना है, थोड़ा वॉक शॉक कर लें, और उसके अलावा कार्बोनेटेड ड्रिंक्स वगैरह से अवॉइड करना है आपने। अब ये 3-4 हफ्ते अगर आपने ये सारी चीज़ें कर लीं और इसके बावजूद अगर मुसलसल डकार जो आ रहे हैं वो नहीं हट रहे और आपको मुसलसल बदहज़मी की कैफ़ियत रह रही है, तो उसमें आपने अपने डॉक्टर के पास जाना है। कुछ जरासीम होते हैं, एच पाइलोरी वगैरह, वो भी करवा सकते हैं। स्मोकिंग भी है टॉप ऑफ़ द लिस्ट। तो फिर आपने ये सारी चीज़ें अपने डॉक्टर को बतानी है ताकि वो आपकी बीमारी की जड़ तक पहुँचे। वो आपके कुछ टेस्ट करे बॉडी के, इसके अलावा एंडोस्कोपी, एक कैमरे वाला टेस्ट होता है, वो भी कर सकता है ताकि वो देखे कि मैदे में कोई ज़ख्म वगैरह तो नहीं बन गए, जो गर्ड बीमारी की वजह से या कुछ स्मोकिंग या कुछ इस वजह की वजह से ज़ख्म ना बन गए हों मैदे में। तो वो सारी चीज़ों का टेस्ट करेगा और उसके बाद आपका मुकम्मल जो है वो इलाज करेगा। ठीक है, थैंक यू।